हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? पहचाना? कुछ तो नया लाएंगे। तो आज कुछ लाए हैं भाई। अच्छा लगे तो भी, ना अच्छा लगे तो भी। अच्छा लगे तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो। तो भाई यहाँ आए हैं, इस जगह का नाम है मूर्छना। क्या नाम है? मूर्छना। तो एक पहाड़ चढ़ रहे हैं, रीलें बनाने आए हैं। तो रीलों के साथ साथ सोचा एक ब्लॉग बना लेते हैं, ब्लॉग आप लोगों के साथ शेयर कर लेते हैं। तो देखिए हमारा ब्लॉग, दिखाते हैं आपको नज़ारे। ये देखिए। सो निकलते हैं आगे की तरफ, दिखाते हैं आपको। देखो एक पेड़ काटा हुआ है, ये बेचारा पेड़ काटना तो पाप है, गुनाह है, लेकिन फिर भी यहाँ करते हैं, लोगों की ज़रूरत पूरी करते हैं। दिखाते हैं आपको थोड़ा सा घना जंगल, थोड़ा देखिए, दूर दूर तक नज़र पहुंचाइए, जहाँ जहाँ तक जाती है। वैसे कुछ दिखेगा तो नहीं, जंगली जंगल है। सो ये जंगल है, और जंगल में तो मंगल है नहीं। मंगल की कामना करेंगे, मंगल रहे। जंगल है, चलते हैं थोड़ा और, ठीक है। माउंटेन है, हाइट है, हाइट देखते हैं आप, और आप लोगों को दिखाते हैं। ज़्यादा बातें करने का मन नहीं, बात आप लोगों के साथ सिर्फ ये करनी है। पिछली बार मैंने ब्लॉग बनाया, क्या बनाया? ब्लॉग अजमेर शरीफ का। अजमेर शरीफ से पहले एक दो ब्लॉग डाले, यही कि भाई हम अब अजमेर शरीफ जाएंगे। गया मैं, आप लोगों को व्यूज़ दिए, पूरा व्यू दिया। आप लोगों ने देखा, कुछ लोगों ने देखा, कुछ लोगों ने नहीं देखा। वीडियो का रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया यार। 160 व्यूज़ बस, 180 व्यूज़ बस, क्यों? चलो, आप लोगों को दूसरे अच्छे लगते हैं, हम लोग तो अच्छे कहाँ लगेंगे जब तक अच्छे बनेंगे नहीं, कुछ ऐसा कांड करेंगे नहीं। तो उम्मीद करते हैं हमसे भी कांड हो जाए कोई, हम भी वायरल हो जाए। तो गाइज वो रोड है नीचे, क्या है? रोड। तो यहाँ लुक वुक है नहीं, रोड अभी नहीं बन रही है, काफ़ी सालों से इसका काम लग रखा है। और ये जंगल है, ज़रा जंगल दिखाइए, नीचे ज़मीन दिखाइए। वाह वाह, ये देखिए, ये पेड़ों के पत्ते गिरे हैं, और ये पत्ते देख लो कैसे पत्ते हैं। ये है पेड़ों के पत्ते, ये है पेड़ों के पत्ते, देखिए कैसे होते हैं, ये देखिए, ठीक है। ये इस पेड़ के पत्ते हैं। तो हमारी भाषा में इसको और कुछ बोलते हैं। आप लोग बना लोगे मजाक तो मैं नाम लूँगा नहीं, आप लोग खुद पहचानो, नाम डिसाइड करो। अपनी तरफ से भी कुछ नाम रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। सबके ब्लॉग देखते हो यार, कोई हल्की सी कहीं, क्या बोलूं अब मैं, कुछ भी दिखा देंगे आप, कुछ भी देख लोगे यार। अब हम भी कुछ भी दिखा रहे हैं यार, तो कुछ भी देख लो, ठीक है। अगर लगता है भाई को सपोर्ट करनी है, कभी मेरे को किसी चीज़ की नहीं है, ठीक है ना। सिर्फ दिखा रहे हैं, देखिए, ठीक है। ये खूबसूरती दिखा रहे हैं, खूबसूरती देखिए, नहीं देखनी मत देखिए। चैनल आगे बढ़ाइए, अगर बढ़ाना है तो, नहीं बढ़ाना मत बढ़ाइए, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। जितने हैं उतने में खुश हैं, 250 से पार हो चुके हैं, 300 से नीचे, ठीक है। जितने उतने में हम खुश हैं, हमारे व्यूअर्स हैं। मन करता है वीडियो बना लेते हैं, मन करता है वीडियो नहीं बनाते। तो चलते हैं ऊपर की तरफ, दिखाते हैं आपको शोशा। शोशा समझते हो ना? शोशा दिखाते हैं, रास्ता दिखाते हैं, रास्ते के साथ साथ आपको पेड़ दिखाते हैं, हाइट दिखाते हैं, हाइट से क्या दिखेगा फिर वो दिखाते हैं। तो चलिए चलेंगे हमारे साथ, ये वीडियो स्किप करेंगे या वापस जाएंगे, जैसा अच्छा लगे ना वैसा करें, ठीक है। तो हम निकलते हैं अब आगे की तरफ। भाई साहब बता रहा हूँ आपको यार, ये बॉर्डर इलाका है, देख लो। कश्मीर में घूमने आते हो आप लोग, नहीं देख पाओगे वो चीज़ें जो हम लोग देखते हैं, जहाँ हम रह रहे हैं, जहाँ हमारी पैदाइश है, ठीक है। आप लोगों ने कश्मीर देखा, क्या देखा यार? कुछ नहीं देखा। यहाँ आप लोगों को आने भी नहीं देंगे। खुद कश्मीरी जो कुपवाड़ा से पीछे रहता है, कुपवाड़ा नहीं यार, जो टंगडार का है ही नहीं, चाहे वो कश्मीरी हो चाहे वो कोई हो, अगर उसको करनाह में आना है, टंगडार में आना है, तो भाई साहब परमिशन बनवानी पड़ती है, ठीक है। सबके आगे झुकना पड़ता है, एसपी के पास जाना पड़ता है, स्पेशल परमिशन,
किस लिए जाना है, किससे मिलना है और क्यों जाना है। टूरिज्म यहाँ अभी फ़िलहाल बंद है। आई होप कुछ दिनों तक खुलेगा, शायद खुलेगा, शायद हम भी यही सोच रहे हैं खुलेगा तो शायद यहाँ मुसाफिरों को कोई फ़ायदा हो। तो उम्मीद करते हैं, सपोर्ट कीजिए आप लोग कोशिश कीजिए यहाँ टूरिज्म भी खुल जाए। तो ये है हमारे कुछ इलाके, ज़रा नज़र मारिए। ये देखिए हम हाइट की कुछ जगह पे आए हैं, ठीक है। ये जगह है, ये कुछ व्यू है इस तरीके का। अभी हम ऊपर की तरफ चलेंगे। देखो अभी हमने सेंटर भी नहीं पकड़ा, ये मीडियम भी नहीं है, मिडिल भी नहीं है ये। अभी तो हम नीचे हैं, बस ये रोड से थोड़े ऊपर, बहुत ऊपर जाना है, बहुत ऊपर जाना है। तो गाइस, तो यहाँ पेड़ काटा है किसी ने, सर्दियों का बंदोबस्त किया है। बर्फ़ थी यहाँ बहुत ज़्यादा, कुछ ही दिन हुए हैं बर्फ़ को गए हुए, और मैं लेट पहुँचा हूँ यहाँ पर। बर्फ़ में तो मैं आ नहीं पाया, रास्ता वस्ता बंद था। हमारे यहाँ आना जाना भी बहुत मुश्किल है, चॉपर फैसिलिटी भी बहुत कम है लेकिन बहुत कम है, बहुत मुश्किल से मजबूरियाँ निकल पाती हैं। तो हाइट पर चलते हैं, हाइट। हाँ तो गाइस, मैंने सोचा है यार अब मैं एक रोस्ट चैनल ज़रूर बनाऊंगा, क्योंकि आप लोग वही सब देखते हो। मैं किसी की इंसल्ट करूंगा ना तो आप लोग पक्का व्यूज़ दोगे, और मेरे को पता है आप लोग पक्का सब्सक्राइब भी करोगे कि अगला रोस्ट कौन होगा। तो ये सस्पेंस मैं आपको ज़रूर क्रिएट करूंगा, और मैं कह रहा हूँ नया चैनल होगा मेरा, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा अगर पहले बना दिया तो। नहीं तो जब तक मैंने किसी को रोस्ट किया नहीं तब तक मैं चैनल बनाऊंगा नहीं, ठीक है। और बहुत ही खास आदमी को, आप लोगों का पसंदीदा आदमी होगा वो, जिसको मैं रोस्ट करूंगा, बहुत ही जल्दी करूंगा। तो बने रहिए हमारे साथ, ठीक है। आप लोग मेरी वीडियो वायरल करोगे, शक्ल देखिए अपनी शक्ल देखिए, मेरे को वायरल करोगे, किस लिए करोगे भाई, ठीक है। मुझे पता है यार, जेलसी फील होती है वीडियो देखते ही। इसको भी वीडियो चैनल खोल दिया, व्लॉग बना रहा है, कोई मजाक उड़ाता है तो क्या बोलते हैं। और हमें उन चीज़ों पे ध्यान देना नहीं है, ठीक है। छोटे छोटे ड्रीम्स से वो पूरे कर रहे हैं, जो हमें अच्छा लग रहा है वो हम कर रहे हैं। बाकी ऊपर वाले ने बहुत दिया है, शुक्र है उसका यार, किसी चीज़ की कमी नहीं है। तो गाइस, सपोर्ट दिखाए अपना, इसलिए भाई हम भी कहीं छाए यार, 10 आदमी हमें भी जानने वाले हो, ठीक है। तो भाई देखिए और मज़े लीजिए, मज़े उठाइए, खूबसूरती के आनंद लीजिए, जंगल में मंगल कीजिए। गाइस थक गए, थकता तो मैं जल्दी नहीं लेकिन थक गए। चल के ऊपर लगाइए, कहाँ जा रहा है, वो बीचों बीच जगह दिखाई दे रही है, वो मिडल है, सेंटर है इस पहाड़ी, वो बीचों बीच पेड़ों के बीच में, उस सेंटर में हम बैठे। पाइपलाइन है, यहाँ से पानी जाता है लोगों को, यहाँ पहाड़ के ऊपर से पानी निकलता है। यहाँ से एकदम मिनरल वाटर, वो मिनरल वाटर जो मिनरल
वो खुद हुआ नेचुरली। अंडरग्राउंड वाटर है। तो यहाँ कहीं पीछे इन्होंने टैंकी ऊपर बना रखी है, वहाँ से आके पाइपलाइन बिछा रखी है, अलग अलग जगह की अलग अलग पाइपलाइन। ये एक पाइपलाइन जाती है उनके घर की तरफ। यहाँ मेरे ताऊ जी का घर है, तो यहाँ है मेरे ताऊ जी का घर। इस साइड में मेरे ताऊ जी रहते हैं। मैं आप लोगों को वो एरिया भी नहीं दिखा पा रहा क्योंकि बीच में जंगल है। शायद मैं वीडियो वहीं से शुरू करता, घर दिखा देता आपको। उसके लिए आई एम सॉरी। मैं यहाँ तक कैसे आया वो ब्लॉग बना सकता था, मैंने वो भी नहीं बनाया, उसके लिए भी आई एम सॉरी। सो इसलिए नहीं क्योंकि हर कुछ भी तो कुछ भी देखते हो आप यार, तो कुछ भी बना दूँ क्या? नहीं भाई, यार रील बनाने आए हैं। कज़न ब्रदर है साथ में, कैमरा पकड़ रखा है उसने, बोला भाई ब्लॉग बना ले, तेरा ब्लॉग अच्छा रहता है। अच्छा रहता है? बोला अच्छा रहता है। अच्छा रहता है तो ठीक है बना लेते हैं, क्यों भाई? तो बना लिया, क्या करें। चलो तेरी शौक भी पूरी कर देते हैं। मेरा तो मन मर गया भाई, मैंने सोचा ज़्यादा नहीं 1000 के सब्सक्राइबर कर दोगे। 1000 के सब्सक्राइबर बोल रहा हूँ मैं, 1000 सब्सक्राइबर कर दूँगा, वो भी नहीं हो पाया तुमसे। तो ना तुम लोग शेयर करते हो, ना किसी को भेजते हो, ना कोई व्यूज़ दिलाते हो। क्यों भाई? नहीं अच्छा लगता कमेंट करो यार, बोलो भाई ऐसे मत करो, वैसे करो, हम वैसे ही करेंगे, ठीक है? तो भी सब बातों को छोड़ो, मद्देनजर रखते हुए इन पेड़ों की तरफ नजर डालो। देख लो, ये है घना जंगल। बचपन में हमने यहाँ बहुत गुल खिलाए, अब क्या गुल खिलाए वो मैं आपको बता नहीं सकता। मतलब बचपना यही निकाला है, खेल कूद, ठीक है। और वो टाइम था 2005 का, अर्थक्वेक आया था, तब आया था मैं यहाँ फर्स्ट टाइम। और यहीं रहे थे हम, 1-2 साल यहीं रहे थे। और हमने गाय वगैरह रखी थी, तो उनके साथ आते थे चराने। तो यहाँ कहीं छोड़ दिए, अपने आप खाते पीते रहते थे घास चास। ये जो अभी देख रहे हो ये सूखा पड़ा है सब, अभी हरियाली आने वाली है, बाहर आने वाली है, बर्फ़ उठ रही है, धीरे धीरे हरा होता जा रहा है हर जगह। तो यहाँ हमारी गायें घास खाती थी और हम लोग ठीक यहाँ इस जंगलों में खेल कूद में लगे रहते थे। कभी छुपन छुपाई, कभी क्या कभी क्या। तो बचपन के दिन तो याद बहुत आता है, लेकिन वापस तो आ नहीं पाएंगे गुरु, क्या करें। तो भी चलते हैं ऊपर की साइड, यहाँ हम ऊपर बैठेंगे, रील बनाएंगे। हाय मौसम सुहाना है। हाइट की मिडल पे, अभी तो बहुत हाइट है, ये हम मान जाएंगे नहीं। और आपको एक चीज बता दूं, यहाँ पर ना शेर होते हैं, शेर समझते हो? हाँ भाई साहब, यहाँ शेर होते हैं, तेंदुए ब्लैक कलर का क्या पैंथर, यहाँ पैंथर भी घूमता है भाई साहब। ये वो जंगल है। हमारे काका जी जा रहे हैं, जरा काका जी की तरफ फोकस करो। काका जी वो देखिए, हमारे काका वो जा रहे हैं, गांव के बुजुर्ग, ये हैं गांव के, इधर के गांव के हैं। लोग यहाँ घूमने फिरने आते हैं, देखने आते हैं, अपना जंगल देखने आते हैं, अपनी ज़मीन देखने आते हैं। तो यहाँ से रास्ता भी है शॉर्टकट आने जाने का एक दूसरे गाँव में। बहुत हाइट पर है, करना की सबसे हाइट का गाँव मेरे को यही लगा। और भी होंगे, और भी हैं, नजर ला सकते हो पूरा, देखिए वो भी हाइट वाले। लेकिन मेरी नज़र में, मेरे रिलेशन में ये सबसे ज़्यादा हाइट का है। मतलब मेरी बरादरी में जो भी रहने वाले आदमी हैं वो हाइट वाले, मैं यही मानता हूँ। अभी फ़िलहाल ये नहीं कि हैं, और भी हैं, जबड़ी वाले भी हैं, तो जबड़ी आपको दिखाएंगे कभी, जाएंगे कभी। तो ये फिलहाल हाइट है, ये हाइट देखिए। यहाँ से मेरा गांव वो वहाँ दिखेगा आपको, वो देखिए, वो वहाँ उस साइड है हमारा गांव।
वो सामने हरियाली जहाँ दिख रही है आपको, वो हमने चावल की खेती कर रखी है। तो सभी लोग तकरीबन चावल की खेती करते हैं, अनाज की खेती करते हैं। और यहाँ पर ये देखिए, यहाँ कोई खेती नहीं हो रखी क्योंकि यहाँ बर्फ़ पड़ती है, तो बर्फ़ के कारण यहाँ खेती नहीं हो पाती। अभी अभी बर्फ़ हटी है यहाँ से, लगभग यही समझो कि कितने दिन हुए होंगे बर्फ़ हटे हुए? 5 दिन बता रहा है, मुँह से नहीं बोल रहा, शर्मा रहा है। आप लोग किसी काम के नहीं हो ना। मैं भी खुशी से अभी ब्लॉग में झूम रहा होता। क्यों? अगर आप लोग वैसा ट्रीट करते तो कहीं व्यूज़ देते फुल, कहीं वीडियो आगे जाती। और अगर इतने अच्छे व्यूज़ आए होते हमें और अच्छे सब्सक्राइबर बने होते टिकने वाले, बहुत लोगों ने सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब कर दिया। क्यों? ज़रूरत भी नहीं है ऐसे लोगों की। जलो, हम जैसे छोटे ब्लॉगर तुम लोगों को जलाने ही आते हैं, ठीक है? ये देख सकते हैं आप व्यू एकदम धीरे धीरे। इन पहाड़ियों के पीछे भी पहाड़ियाँ हैं, पाकिस्तान की पहाड़ियाँ, ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ, और सबसे ऊंचा हिमालय वो देखिए, थोड़ा जूम करके दिखाते हैं, पाकिस्तान का सबसे ऊंचा हिमालय। सुहानी है मेरी जान, रुत ये सुहानी है कि सर्दी से डर कैसा, संग गर्म जवानी है कि सर्दी से डर कैसा, संग गर्म जवानी है। छोटे झरने हैं कि झरनों का पानी छूके कुछ वादे करने हैं।
जैसे यहाँ अपनी हो शादी, लगता है जैसे यहाँ अपनी हो शादी। ये गाती है, सुनो जी दुनिया ये गाती है कि प्यार से रसता तो क्या जिंदगी कट जाती है, कि प्यार से रसता तो क्या